नमस्कार दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको खांसी का घरेलू इलाज। अब सर्दी का टाइम है, पशुओं को खांसी भी ज़्यादा होगी, तो भाई वीडियो सारे भाई देखना। ये मत सोचना कि हमारे पशुओं को खांसी नहीं है तो हमारे काम की नहीं है। पता नहीं कौन सी वीडियो कब काम में आ जाए, तो वीडियो यार सभी देखा करो, बड़ी मेहनत करके बनाता हूँ मैं, ठीक है। तो भाई खांसी का सबसे पहले तो एक घरेलू इलाज है कि भाई सबसे नॉर्मल बिना खर्चे का, वो क्या है कि बांस के पत्ते खिला दें। बांस के पत्ते खिला दें तो उनसे खांसी मिट जाएगी। दूसरा, अगर हो सकता है कई पशुओं की नहीं भी मिटे, तो भाई उनके लिए क्या करें कि शाम के टाइम ओस में गुड़ रख दें, गुड़ की डली रख दें और सुबह हल्दी लगाकर उस पर वो पशु को खिला दें। तीसरा क्या है कि जैसे हम सब्जी में छौंक मारते हैं, वैसे तेल डाल लें किसी बर्तन में और उसको पका लें, और उसको ज़्यादा गर्म नहीं करें, हल्का सा गर्म रखें और गुड़ की डली उसके अंदर डाल दें। गुड़ की डली डालेंगे तो वो थोड़ा सा गरम तेल गुड़ पर लग जाएगा, उसको बाहर निकाल लें और उस पर हल्दी लगाकर चारों तरफ उस गुड़ की डली पर हल्दी का लेप कर दें और वो पशु को खिला दें। और जो भाई ये काम भी नहीं कर सकते इतनी मेहनत, तो भाई उनके लिए बता दूं, एक कैट कप बाजार से चटनी आती है, मेडिकल पर मिलेगी, कैट कप लाकर वो खिलाएं। एक और इलाज है, जब सभी इलाज फेल हो जाएं तो वो इलाज ये समझो कि भाई उससे बढ़कर कोई है ही नहीं, जो इंसानों में भी यूज होता है और पशुओं में भी। मुलेठी ले आए और मुलेठी को बारीक पीस लें और 1 चम्मच सुबह, 1 शाम को, 1 दोपहर को, 3 टाइम, 2 दिन तो 3 टाइम दे। उसके बाद वो लगभग खांसी हो जाएगी, हल्की हो जाएगी, या कई पशुओं खत्म हो जाती है 2 दिन में, तो फिर उसकी क्वांटिटी कम कर दे। क्यों कि ये तासीर जो मुलेठी की होती है गर्म होती है, तो ज़्यादा प्रेग्नेंट पशु को तो बिल्कुल ये ध्यान रखेगी ज़्यादा नहीं दे, मात्रा हल्की दे दें, हल्की से कोई दिक्कत नहीं होती। जैसे दिन में 3 बार देना है तो उसको 2 बार ही दे दें और 1 चम्मच के बजाय उसको आधी चम्मच दे दें, उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो भाई ये काफ़ी इलाज बताए हैं मैंने खांसी के, और ये जो भी इलाज करें पहले पानी पिला दें, गर्म पानी पिलाएं पशु को, उसके बाद ये ट्रीटमेंट करें। ये ट्रीटमेंट करके पानी नहीं पिलाएं, इस बात का ध्यान रखें। और भाई वीडियो को शेयर करो, सभी के पास ग्रुप है, ग्रुपों में शेयर करो यार। तुम्हारा भाई इतनी मेहनत करता है और तुम इस मेहनत का रिजल्ट नहीं देते, भाई ये बढ़िया बात तो है नहीं आप लोगों की यार। पता नहीं किसको कौन सी वीडियो, हो सकता है हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखो तो मेरा मन रहेगा बनाने का, भाई हो सकता है हमारे काम न आए, लेकिन हम तो नहीं रहेंगे, हमारी आने वाली जो पीढ़ी है उसके काम में आ जाए यार, ये सोचा करो कुछ। तो भाई वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।